एक जंगल में एक बरगद के पेड़ पर एक चिड़िया घोंसला बनाकर रहती थी। वह देखने में बहुत विचित्र सी, उसके 2 सिर थे। एक दिन की बात है, वह चिड़िया भोजन की तलाश में जंगल में घूम रही थी। उड़ते उड़ते एक स्थान पर चिड़िया के दाएं मुंह को एक फल दिखाई पड़ा और उस फल को बड़े ही चाव से खाने लगा। फल देखकर बाएं मुंह में भी पानी आ गया। उसने दाएं मुंह से प्रार्थना की कि उसे भी फल चखने दे, किंतु दाएं मुंह ने उसे झगड़ते हुए कहा कि हम दोनों का पेट तो एक ही है, तुम्हें इस फल को खाने की क्या आवश्यकता है। अगले दिन फिर चिड़िया भोजन की तलाश में जंगल में उड़ रही थी। इस बार बाएं मुंह को एक विचित्र सुनहरा फल दिखाई पड़ा और वह उसे खाने के लिए मचल उठा। पास ही एक पेड़ पर बैठे कौवे ने कहा कि वह फल अत्यंत विषैला है, उसे मत खाओ, किंतु बायां मुंह बदले की भावना से भरा हुआ था। वह किसी का बात नहीं सुना और फल को खाने लगा। बाएं मुंह के फल खाते ही चिड़िया की मृत्यु हो गई। दोस्तों, आज एक ही परिवार के सदस्य एक दूसरे के प्रति बैर भाव रखते हैं। वे एक दूसरे को नीचा दिखाने और नुकसान पहुंचाने की सोचते रहते हैं। किसी भी सदस्य का नुकसान होने पर पूरे परिवार का ही नुकसान होता है। इसीलिए परिवार में सबको